साथियों प्रणाम। यदि किसी को बहुत ज्यादा खांसी हो रही है और खांसी से खांसते खांसते बिल्कुल परेशान हो गया है, तो त्वरित लाभ के लिए, तुरंत फायदा हो, इसके लिए आप लें एक सेंधा नमक की डली और उसको आग पर गर्म कर लें, बहुत ज्यादा गर्म कर लें, लाल हो जाए तो ऐसे फिर आधा कप पानी लें। उस डली को जब वो लाल हो जाए तो उसको पानी में डाल दें और तुरंत उसको निकाल के अलग रख लें और उस पानी को पिला दें रोगी को। ऐसा ही आप दिन में 3 बार करें। पहली खुराक से खांसी में अद्भुत फायदा होगा।